जय जगन्नाथ सागर मुझे स्वागत कर मोर गोटे नुआ ब्लॉग को। आज मुझे बाईरे बुलू बुलू देखिली आम मका गचर मका सब हो आसला से सब मका गच भितर मुझे देखिली कौ मका गचर दाना भल हो सब गच टे देखिली सब मत एका भाया देखाला कहीं सब मका हो आसला। तो तादर दीटा मका मुझे बाछिकी छेड़े छड़ाई देखे आदर दाना है मकार ऊपर लेयर टे सैड्रु आड़े देखिली देखा दाना भी भल होता। तो घर को आनी ऊपर लेयर जी जहाँ चोपा था सब छड़ा छड़ी कली से मका भर देख के सुंदर मका दाना बाहर भाई निज बाईरू ताजा मका तोलिकी आनी खाया मजा ही किसी अलग। आपण मानक मका खाइबा केमी लगे मत कमेंट निश्चय जनइबे। तो आज ये देखा आउ एक ब्लॉग।